महारथी हो जाओ तैयार इन गोलियों से सबसे बड़ा गुब्बारा फुलाने के लिए। जो भी फुल आएगा सबसे बड़ा गुब्बारा उसे मैं मानूं, तो तुम आओ पहले। अरे मेरा तो 3 इंच का निकला, चलो तुम हटो मैं फुलाऊंगी। सबसे बड़ा गुब्बारा लगता है मेरा सबसे फुला है। अरे मेरा तो 1 इंच का है। चाल है काली कलूटी दुआ, पहले मेरा तो सबसे बड़ा गुब्बारा लगता है। मेरा तो 4 इंच का सिर्फ। चलो शक्ति कपूर तुम आओ, पहले मैं आज तक का सबसे बड़ा गुब्बारा फुलाऊंगा। वह मेरा तो कितना जल्दी फूट गया। बेटा मैं भोले बाबा हूँ, अगर तू चाहता है कि इस सावन में मैं तेरी सारी परेशानियाँ खत्म कर दूं और तेरी हर इच्छा पूरी करूं, तो तुझे भी मेरा एक काम करना पड़ेगा। बस तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर और कमेंट में अपना नाम ले, बाकी सब तू मुझ पर छोड़ दे।